इस पार्ट के लिए सर्विस सेंटर वालों ने कस्टमर को 38 से 43 हज़ार रुपये का कोटेशन दिया। जी हाँ, हम बात करें हुंडई i10 ग्रैंड की। अब इस पुरानी गाड़ी में 38 से 43 हज़ार रुपये लगाने का कोई मतलब नहीं है। तो कस्टमर ने इंस्टाग्राम के थ्रू हम लोग से संपर्क किया, हम लोग ने अच्छे से डायग्नोस किया, सारी चीज़ें चेक की, तो हम लोग ने पाया इसका कूलिंग कॉइल लीकेज है। तो हम लोग ने 7,000 रुपये में बहुत कम रेट में इसका कूलिंग कॉइल पूरा प्रॉपरली चेंज कर दिया। चेंज करने के बाद पूरा सब कुछ बांध दिया, फिक्स कर दिया। फिर हम लोगों ने इसको कस्टमर को चेक कराया, तो कस्टमर ने भी बहुत अप्रिशिएट किया हम लोगों को कि इतने कम पैसों में इतना अच्छा काम हम लोग ने कस्टमर को प्रोवाइड कराया। तो आप लोग की गाड़ी में भी कोई इस तरीके का काम हो, कुछ रिपेयरिंग हो एसी की, तो आप लोग हमसे संपर्क कर सकते हैं। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर करें।